रात को आप तो सो रहे होते हैं, लेकिन क्या आपका भी गला डीजे वाला बाबू बन जाता है, जिससे आपके आसपास के लोगों की नींद उड़ जाती है? तो चलिए जानते हैं ऐसा क्यों होता है। एक्चुअली खर्राटे इसलिए आते हैं क्योंकि सोते वक्त हमारे गले का मसल रिलैक्स हो जाता है और जब हवा उस पास से गुजरती है तो वाइब्रेशन होती है, मतलब गले में फ्री का बेस सिस्टम लग जाता है और वही फिर ऐसे आवाज निकालती है। एक स्टडी के मुताबिक हर 4 में से एक आदमी डीजे वाले मूड में सोता है। जैसे आप इस दीदी को ही देख रहे हैं, ये सो नहीं रही है, चेन सो चला रही है। और अगर आपके घर पे भी एक डीजे वाले बाबू है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।